क्या आपने रेलवे में कभी बिना टिकट यात्रा की है? यदि की है और टीटी ने आपको पकड़ लिया तो क्या चार्ज लगता है, क्या आपको पता है? चलो मैं बताता हूँ। इसमें एक EFT होता है, एक्सेस फेयर चार्ज, जो आपको 250 रुपये, और जहाँ से आपने यात्रा की है वहाँ से जिस स्टेशन के लिए यात्रा करनी है उस स्टेशन के लिए आपको टिकट बना दी जाती है और पेनल्टी आपकी 250 रुपये रहने वाली है, वो अलग से रहेगी। इसके अलावा आप मिसबिहेव करते हो तो आपको 6 महीनों की सज़ा भी हो सकती है, मगर ऐसा बहुत कम केस में होता है। कभी आपके साथ ऐसा हुआ है तो ज़रूर कमेंट में बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। ऐसी अजीबोगरीब जानकारियाँ मैं आपके लिए लेकर आता रहूँगा। धन्यवाद।